हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। अगर आपका जो है जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम है, तो आपको कहाँ पर आकर टाइपिंग टेस्ट आपको देना चाहिए। मैं आपको 2-3 वेबसाइट बता रहा हूँ, बाकी जो है लॉन्ग वीडियो में एक मैं बना दूँगा, आप वहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ जो अभी जो मैं ये फर्स्ट वेबसाइट खोला हूँ, इसमें जो है आप 1-1 मिनट का अपना दे सकते हैं टाइपिंग। इस वेबसाइट का नाम है 10fastfinger.com। आप यहाँ पर सर्च कर लेंगे तो आप 1 मिनट के यहाँ पर देख सकते हैं, 1 मिनट का आप यहाँ पर टेक्स्ट दे सकते हैं। बाकी एआर टाइपिंग है, एआर टाइपिंग सबसे और बढ़िया है। यहाँ पर आप जाएँगे तो आपको यहाँ पर एग्ज़ाम जो है चूज़ करना पड़ेगा और उसके बाद अपना एग्ज़ाम चूज़ कर लीजिएगा, यहाँ मिल जाएगा। बाकी जो है एक मंकी टाइपिंग है, इस पे आप जाएँगे तो यहाँ पर आपको जो है 120 सेकंड मैक्सिमम मिलता है। यहाँ पे आप टाइम चूज़ कर लीजिएगा, वर्ड जो भी है, नंबर, ये सब सारी चीज़ें चूज़ करके यहाँ से आप अपना टेस्ट शुरू कर दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।